बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नमाज तहज्जुद का तरीका सीखिए क्या इसके लिए सोना ज़रूरी है कितनी रकत पढ़ें और नीयत कैसे करें रात को सोना या जागना इस्लामी शराह में आधी रात के बाद नमाज पढ़ना कुरान पाक में सिर्फ एक जगह सत्रहवीं सूरत में ये लफ्ज़ आया है तर्जमा ए नबी रात में तहजद पढ़ ये तुम्हारे लिए नफल हैं हज़रत महम्मद सल्ला वसल्लम ने इस नमाज की बड़ी फजीलत बयान की है आप अजवाज मतहरात को और हजरत अली और हजरत फातमा रजील् तहों को भी उनके घर जाकर तहज्जुद के लिए बेदार फरमाते थे सहाबा कराम भी इस नमाज को पाबंदी से पढ़ते थे आपने मजद नबी में इसके लिए एक जगह मखसूस कर दी थी रमज़ान शरीफ़ में एक दफ़ा आपने सहाबा को तहजद की नमाज जमात से पढ़ाई दूसरी शब और ज़्यादा आदमी जमा हो गए और तीसरी शब इससे भी ज़्यादा तो फिर आप तशरीफ़ तो ना लाए कि कहीं लोग इस नमाज को भी फ़र्ज ना समझने लगें हालाँकि तहजद की नमाज़ फक्त सुन्नत है यह नमाज घर और मस्जिद दोनों में पढ़ी जा सकती है सुल्लाह ने तहजद की नमाज में दो रकत भी पढ़ी चार भी और आठ भी और बारह भी तहजद का वक्त फ़र्ज इशा पढ़ने के बाद सो रहे फिर शब में तुल्ह सुबह से पहले जिस वक्त आँख खुले वही तहजद का वक्त है वजू करके कम अज कम दो रकत पढ़ने तहजद हो गई और सुन्नत आठ रकत हैं और ममोले मशाया बारह रकत किरत का अख्तियार है जो चाहे पढ़े और कुरान याद ना हो तो हर रकत में तीन तीन बार शुरु अखलास बेहतर है जितनी रकतें पढ़ेगा उसे खत्म कुरान मुजीद का सुवाह मिलेगा अदिसा शरीफ में नमाज तजुद की बड़ी फजीलतें हैं तद की कसरत से आदमी का चेहरा नूरानी और खूबसूरत हो जाता है तजुद पढ़ने वाले बिला हसाब जन्नत में जाएंगे तहज्जुद की नमाज के लिए अफजल वक्त कौन सा है इस सिलसिला में सलाम हजरत मौलाना हसैन अहमद मदनी रहमत तहरीर फरमाते हैं सलात तहजद का वक्त इशा के बाद से सुबह सादक तक है यशा रजील तन से सहा में रवायत मौजूद है कि जनाब रसोल्ला ने इब्तदाय शब में भी और वस्त शब में भी और आखिर शब में भी तहजद पढ़ी है मगर आखिरी अयाम में और ज़्यादातर अखीर शब में पढ़ना वारद है जिस कदर भी रात का हिस्सा मुताखिर हो जाता है बरकत और रहमतें ज्यादा होती जाती हैं और सदस्य आखिर में सब हिस्सों से ज़्यादा बरकत होती है तजु तरक हजूद यानी तर्क नोम से अबारत है इसलिए ओकात नोम बादशा सब के सब वक्त तहजद हैं लफ्ज़ तहजद हजूर से मुश्तक है और ये लफ्ज दो मुतजाद मानी के लिए इस्तेमाल होता है इसके मानी सोने के भी आते हैं और जागने बेदार होने के भी इसी रात की नमाज को इस्तलाह शराह में नमाज तहजद कहा जाता है और अमूमन इसका मफहूम ये लिया गया है कि कुछ देर सोकर उठने के बाद जो नमाज़ पढ़ी जाए वो नमाज तहजूद है लेकिन तफसीर मजहरी में है कि रात के कुछ हिस्सा में नमाज़ के लिए सोने को तर्क कर दो और यह मफहूम जिस तरह कुछ देर सोने के बाद जा कर नमाज पढ़ने पर सादक आता है इसी तरह शुरू ही में नमाज़ के लिए नींद को मौखर करके नमाज़ पढ़ने पर भी सादक है इसलिए नमाज तहजद के लिए पहले नींद होने की शरत कुरान का मदलूल नहीं इमाम इबन कसर रमतलह ने हसन बदरी से नमाज तज़द की जो तरीफ़ नकल की है वह भी इस अमूम पर शाहद है इसके अल्फाज ये हैं हसन बसरी रमतल फरमाते हैं कि नमाज तहजद हरास नमाज पर सादक है जो इशा के बाद पढ़ी जाए अलबत्तम की वजह से इसको कुछ नींद के बाद मामूल किया जाएगा नमाज तहद की हो या कोई और भी इसकी नीयत के लिए ज़बान से अलफा अदा करना ज़रूरी नहीं है बस दिल में ये नीयत काफ़ी है कि मैं तहद की नमाज अदा कर रहा हूँ और अलफा अदा करने हों तो तहद की नीयत इस तरह करें अपनी ज़बान में यूँ नीयत करें कि मैं दो रकत तहद की नमाज पढ़ रहा हूँ अल्लाह अकबर नींद अगर रात को सिर्फ़ नफल नमाज की नीयत से नमाज पढ़ेगा तब भी तहज्जुद की नमाज हो जाएगी नमाज तहज्जुद की कम अज़ कम दो रकात हैं और ज़्यादा से ज़्यादा बारह रकात हैं बाद नमाज ईशा बिस्तर ख्वाब पर लेट जाएं और सो कर रात के किसी भी वक्त उठ कर नमाज तहजद पढ़ लें बेहतर वक्त नसफ़ शब और आखिर शब है तजुद का यकीन हो तो आप ईशा के वितर छोड़ सकते हैं इस सूरत में वितर को नमाज़ तहजद के साथ आखिर में पढ़ें यूं बशमूल आठ नवाफल तहजद कुल ग्यारह रकात बन जाएंगे। रात का उठना यकीनी ना हो तो वितर नमाज़ ईशा के साथ पढ़ लेना बेहतर है उमुल मोमिन हजरत आयशा रवायत करती हैं कि हजूर नबी सल्हु वसलम हमेशा रात को ग्यारह रकात पढ़ते थे एक रकत के साथ तमाम रकत को ताक बना लेते नमाज से फारग होने के बाद दाएं करवट लेट जाते हती कि आपके पास मौज़न आता फिर आप दो रकत सुनते फज्र मुख्तसरन पढ़ते मुस्लम और सही किताब सलात मुसाफरीन, मोहतरम नाजरीन मज़ीद ये कि तहद की नमाज के बाद तोबा अस्तगफ़ार ज़िक्र अजकार खूस कुरान करीम की तलावत का अहतमाम करना चाहिए और अल्लाह ताला से खूब दुआएं मांगनी चाहिए क्योंकि रात का ये पहर दुआओं की कबूलियत और अल्लाह ताला की रहमतों और बरकतों के नजूल का होता है चनाचा हदीसी मुबारक में आता है हजरत अबू हर से रवायत है कि सल्लल्लाहु सल्ला वसलम ने फरमाया हमारा रब तबारक व तला हर रात जबकि रात का आखिरी एक तहाई हिस्सा बाकी रह जाता है आसमान ने दुनिया पर नजूल फरमाता है और ऐलान करता है है कोई मुझसे दुआ करने वाला है कि मैं इसकी दुआ कबूल करूं? है कोई मुझसे मांगने वाला कि मैं उसे दूँ है कोई मुझसे बख्शिश तलब करने वाला कि मैं उसको बख्श दूँ इसी तरह कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने रात के पहर में तोबा अस्तगफार करने को अहले जन्नत की इलामत के तौर पर ज़िक्र किया है चुनाचा इरशाद बारी तारा है मुतकी लोग बेशक बागों और चश्मों में इस तरह रहेंगे कि उनका परवरदिगार इन्हें जो कुछ देगा उसे वसूल कर रहे होंगे वो लोग इससे पहले ही नेक अमल करने वाले थे वो रात के वक़्त कम सोते थे और शहरी के उकात में वो इसफफार करते थे मोहतरम नाजरीन सदना अबू हर रज़ी अल्लाह अन्हों से रवायत है कि अलैहि सल्ला वसल्लम ने फरमाया तुम में से हर एक की गर्दन के पीछे गद्दी पर शैतान तीन गिरा दे देता है जब वो सोने लगता है हर गिरा में ये पढ़ कर देता है अभी बहुत रात बाकी है सोता रह फिर अगर वो बेदार हो और उसने अल्लाह ताला का जिक्र किया तो एक गिरा खुल जाती है और अगर उसने वज़ू कर लिया तो दूसरी गिरा खुल जाती है और फिर अगर उसने नमाज पढ़ ली तो तीसरी गिरा भी खुल जाती है और सुबह हशाश बशाश और दिलशाद उठता है वरना सुबह को बुजदल और सुस्त मजाज उठता है सदना अबू हर रजील्ला तहों से रवायत है कि रसूल्लाह ने फरमाया हमारा परवर दिगार बुजुर्गो बर्तर हर रात आसमान दुनिया की तरफ नजूल फरमाता है जबकि पिछली तहाई रात बाकी रह जाती है तो फरमाता है है कोई मुझसे दुआ करे बस मैं उसकी दुआ कबूल कर लूँ कोई है जो मुझसे कुछ मांगे तो मैं उसे अता कर दूँ कोई है जो इसतफार करे तो मैं उसे मुआाफ कर दूँ अबू हरारा रज़ील्ला तहों से रवायत है कि नबी सली वम ने फरमाया जब तुम में से कोई शख्स रात को उठे तो वह दो हल्की रक्तों से नमाज का आगाज़ करें हजरत आयशा से रवायत है वो बयान करती हैं कि रसूल जब रात को उठते तो आप सल्लम अपनी नमाज का आगाज़ दो हल्की रक्तों से करते थे इस हदीस में इस बात का बयान है कि नमाज तजुद में सुन्नत यह है कि इसकी इबदा दो हल्की रक्तों से की जाए इनके बाद नमाजी जितनी चाहे तवील कर ले जैसा कि सनन अबू दाऊद में अबू हर रजी अल्लाह तहों से मरवी एक मौकफ रवायत में है कि फिर इसके बाद जितना चाहे तवील करे नबी वसम से ऐसा करना साबित है जैसा कि मुसलम शरीफ की रवायत में है नमाज तहजद की इब्तदा दो हल्की रक्तों से करने में हमत यह है कि इससे नफ़ की मश्क होती है और इसमें नमाज को जारी रखने पर आमादगी पैदा होती है और शैतान की दी गई गिरहें जल्दी खुल जाती हैं क्योंकि तमाम गिरहें उसी वक्त खुलती हैं जब नमाज पूरी हो जाए आप सल्लम के बारे में जो ये आया है कि आप सल्लम रात की नमाज का आगाज़ दो खफीफ रक्तों से फरमाते थे हालांकि अलैहि वसल्लम शैतान के गिरहों से महफूज और पाक थे तो आप का ऐसा करना अपनी उम्मत की तालीम और उनको इस तरीक़े की तरफ रहनुमाई करने की गर्द था जो उन्हें शैतान से महफूल रखता है चुनाचा कोलो फेल दोनों किस्म की अहदीस समाज तहजद का आगाज दो हल्की रक्तों से करने की मशरूत साबित हुई है अल्लाह पाक हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हमें नेकोकारों में शामिल करे आमीन सुम्मा आमीन मोहतरन नाजरीन कमेंट बॉक्स में एक बार अल्लाह लिख दें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके शुक्रिया